बहुत तेज़ बारिश हो रही है और मैं बहुत ही तेज़ी से ये वीडियो बना रहा हूँ। माशाल्लाह थोड़ा गर्म था तो चलो एक बारिश से अच्छा हो जाएगा। बारिश अंदर आ रही है। बहुत ही बेहतरीन बारिश हो रही है, ठंडी ठंडी। ओ आ जाओ बच्चे पार्टी कराने आ जाओ। बारिश के मजे लो।
11 बज रहे हैं और बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है। और जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि मैं दिल खोल के बारिश में नहा रहा हूँ और इन्जॉय कर रहा हूँ बारिश को। और अभी भी बहुत तेज़ बारिश हो रही है। और बस आप लोगों की स्थिति में भी बारिश हो रही होगी इतनी मज़ेदार किस्म की। और अल्लाह ने इस बारिश को किसी के लिए रहमत ना बनाए, रहमत ही रखे। आमीन आमीन आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह। और इकरा निम्रा को बारिश की वजह से ठंड लग चुकी है और थोड़ी कपकपा रही है ठंड से। और निम्रा तो आपको पता है कि शैतानों की नानी है, तो देखें वो छतरी के साथ क्या कर रही है। छतरी के साथ क्या कर रही हो? खेल रहा हूँ, खेल रही हूँ। मत लेकर आओ क्या? तुम दोनों जाओ कपड़े चेंज करो। इकरा निम्रा जाओ कपड़े चेंज करो, ठंड लग जाएगी आप लोगों को। निम्रा चलो चलो जाओ कपड़े चेंज करो। बंद करो। नेक्स्ट टाइम कभी इस मौसम में तो पकौड़े और चाय का मज़ा ही अलग है। और आई होप आप लोग भी इंजॉय करें पकौड़े और चाय इस मौसम में।